ઓપલેટા શહેરમાં મુસ્લિમ તહેવાર બકરી શાનો સોગત થી ઉજવણી કરવામાં આવી રાજકોટ જિલ્લાના ઉપલેટામાં મુસ્લિમોના પવિત્ર તહેવાર એટલે કે બાકરી ઈદની ઉજવણી કરવામાં આવી હતી આ પવિત્ર દિવસ એટલે મુસ્લિમ સમાજમાં કુરબાનીનો દિવસ ગણવામાં આવે છે ત્યારે વિવિધ મુસ્લિમ સમાજના લોકો દ્વારા પોતપોતાની શક્તિ પ્રમાણે કુરબાની આપે તે પ્રસાદી ગરીબોમાં આપવામાં આવે છે અને ખુદા પાસે પોતાના પરિવારની સમાજની અને દેશની એકતાની દુઆઓ કરતા હોય છે ત્યારે રાજકોટ જિલ્લાના ઉપલેટા શહેરમાં વહેલી સવારથી જ મુસ્લિમ બિરાદરો દ્વારા विशाल संख्या में जुलूस काढ़ी ईदगाह पर नमाज अदा कर ईद सहित मुस्लिम आगे ईद मुबारक कर एक बीजाड़ी देश में एकता भाईचारो रही आज ईद उल अजहा का बहुत ही मुबारक और मशहूर दिन है इस दिन की हकीकत मैं आपके चैनल से ये बताना चाहता हूँ राह दिखाने के लिए उनको रास्ता बताने के लिए बहुत सारे नबियों को भेजा उनमें से एक नबी हज़रत इब्राहिम आसमाम है अल्लाह ने उनसे कुर्बानी मांगी और ऐसी कुर्बानी जो बेटे की कुर्बानी मांग दी तो बेटे की कुर्बानी देने के लिए रब की रजा के लिए खुश हो गए तैयार हो गए और बेटे को तैयार करके मीना के वादी में लेकर भी गए और बेटे को लिटा भी दिया छुरी भी चला दी लेकिन रब को सिर्फ इम्तिहान लेना मकसद था लेकिन हज़रत इब्राहिम आसलम ने अपने रब को राजी कर लिया कि अय अल्लाह अगर तू जान मांगे तो जान देने के लिए तैयार है माल मांगे तो माल देने के लिए तैयार है औलाद मांगे तो औलाद देने के लिए तैयार है लेकिन उनकी जगह पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नत से दुम्बा को भेजा हज़रत इस्माइल साइड में खड़े होकर मुस्कुराने लगे दुम्बा की कुर्बानी हो गई ये इस्लाम की हकीकत है कुर्बानी की हकीकत है इस मौके पर आलम इस्लाम के सभी लोगों को हम लोग दिल की गहराई से बल्कि यूँ समझिए कि चाँद से चाँदी लेकर सूरज से रोशनी लेकर और शहद से मिठास लेकर मैं दिल की गहराई से शहर के तमाम लोगों को बहुत सारी मुबारकबादियाँ पेश करता हूँ और अल्लाह रब्ज़त की बारगाह में दुआ करता हूँ कि मौला ताली आलम इस्लाम के हर अहिल ईमान को इस तरह की बार बार मुबारक और मसूद दीन देखना नसीब फरमाए आखिर में शहर के उन लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं जिन लोगों ने इंतज़ाम इंतराम में कोई कमी नहीं रखी खसूसियत के साथ हमारे उपलेटा शहर के पुलिस खाता जिन्होंने बहुत अच्छा अहतमाम किया है और मस्जिदों में भी और ईदगाह में खास करके हम उसका भी शुक्रिया अदा करते हैं और आलम इस्लाम के लिए सभी के लिए दुआ करते हैं कि मौला तआला हजरत इब्राहिम सल्लल्लाहु के सदगे में सबों को बारहा ये मुबारक और मखुस दिन देखना नसीब फरमाए ये मुबारक आमीन गुजरात ना अग्रिम मकबरों में अपनी कोई प्रकार की जारात आपपा संपर्क करो जारात ब्याज भी भावे प्रसिद्ध करी आपपा